संदीप रेड्डी वांगा के निर्देशन में बनी रणबीर कपूर, बॉबी देओल, रश्मिका मंदाना और अनिल कपूर स्टारर फिल्म एनिमल 1 दिसंबर को रिलीज हुए थे। फिल्म को लोगों से बहुत प्यार मिला है। ज्यादातर लोगों ने फिल्म की तारीफ करी है। फिल्म ने कमाई भी बम्पर करी है। अब तक फिल्म ने वर्ल्ड वाइड 900 करोड़ के करीब कमाई करी है। फिल्म के जबरदस्त सक्सेस से फिल्म के स्टार्स से लेकर मेकर्स खुश हैं। और अब खबरें आ रही हैं कि एनिमल के जबरदस्त सक्सेस पर मेकर्स एक बड़ी सक्सेस पार्टी का आयोजन करने जा रहे हैं। खबरों के मुताबिक यह पार्टी 6 जनवरी को बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स के जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर में होने वाली है। एनिमल के इस सक्सेस पार्टी में बॉलीवुड के बड़े बड़े स्टार शामिल होने वाली हैं।